हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एडवेंचर एचडीएच। इस वीडियो में मैं इंटरसेप्टर में नया टायर लगाने वाला हूँ। सामने का टायर मेरा नया है, सीएट का है। उसका साइज़ है 100/90/18 100/90/18। फ्रंट का टायर सही है, कंडीशन नया है, पिछले मतलब 1 साल भी नहीं हुआ है शायद लगाए हुए। और पीछे का जो है मैं राल्को का लगाया था, जो कि परफॉर्मेंस तो अच्छा था, क्वालिटी भी अच्छा था, ग्रिप भी बढ़िया था, उसका प्राइस भी बढ़िया था। लेकिन 4,000 to 5,000 किलोमीटर के अंदर उसका जो ग्रिप था वो बहुत जल्दी घिस गया। तो इसलिए पीछे का मैं नया वाला टायर लगाने वाला हूँ। तो टायर तो इंटरसेप्टर का टायर मिलने में थोड़ा दिक्कत होता है, जो भी मिलता है बहुत ज़्यादा कॉस्टली है पीछे वाला का। तो इसलिए मैं बहुत ढूंढ के ये वाला टायर लाया हूँ, जो कि MRF का है। इसका ग्रिप देखिए, ये मेरे को बहुत मुश्किल से मिला है MRF का। इसका इंटरसेप्टर का इसका साइज़ है 130/70/18। आपको दिख रहा होगा कि नहीं, देखिए 130/70.18 और 63 HP इसका स्पीड रेटिंग है। स्पीड रेटिंग भी बहुत बढ़िया है। टायर का वेट भी बहुत ज़्यादा है, ग्रिप भी इसका बहुत अच्छा है, MRF का है ये। तो ये पिछले वाला टायर में लगाने वाला हूँ। और टायर लगाऊंगा तो उसका ट्यूब भी लगाना पड़ेगा। तो 130 का तो ट्यूब नहीं मिला, 130 साइज़ का मिलता है, बहुत मुश्किल से मिलता है। इसलिए मैं फ्रंट वाला जो ट्यूब आता है सीएट का 100/90/18, तो 100/90/18 सीएट का ट्यूब पीछे वाला टायर में डालने वाला हूँ। और सामने का भी ट्यूब मैं चेंज कर दूंगा, वो मैं ख़रीदा नहीं, तो अभी उसको ख़रीद के सामने वाला का भी ट्यूब चेंज करवा दूंगा। और ट्यूब अगर चेंज करता हूँ तो उसमें पंक्चर का भी तो चांस होने वाला है। स्पोक का व्हील है इंटरसेप्टर में, तो नया टायर हो गया, नया ट्यूब हो गया, तो लिक्विड को क्यों छोड़े। तो इसलिए 2 लिक्विड लाया हूँ IME का, जो कि इम्पोर्टेड है, रेड कलर का है ये। दो कलर का आता है ये। रेड वाला आपको लगता है स्पोक वाला व्हील में, जो कि ट्यूब वाला टायर में, और ब्लू वाला लिक्विड जो आता है वो ट्यूबलेस में लगता है। तो ये रेड वाला है मेरा इंटरसेप्टर का, जो कि पीछे का 500 ml है और ये भी 500 ml है। तो ये वाला मैं एक बार डाला था, अच्छा काम भी किया था। पंक्चर फ्री लिक्विड इसको बोलते हैं, IME का है ये, मेड इन USA। तो ये वाला ट्यूब भी मैं सामने एक पीछे एक डालने वाला हूँ, क्योंकि थोड़ा डिस्टेंस जाना है तो पंक्चर का रिस्क रहेगा। तो ये लिक्विड भी मैं उसमें डाल लूँगा। तो कैसे प्रोसेस होता है वीडियो को आप देखते रहिए। तो टायर डालने के टाइम में मैं सोच रहा हूँ कि उसका व्हील का जो अलाइनमेंट है 3 साल से नहीं हुआ है, तो अलाइनमेंट भी मैं उसको कर लूँगा। अलाइनमेंट करने का मकसद यही है कि जो गाड़ी 50-60 के ऊपर जब चलता है, तब जब हैंडल उसको हम छोड़ के चलाते हैं, बहुत ज़्यादा हिलने लगता है। तो इसका रिजोल्यूशन मेरे को अभी तक नहीं मिला है। तो व्हील को अलाइनमेंट करके देखते हैं और टायर को चेंज करके भी देखते हैं इसका सॉल्यूशन मिलता है कि नहीं। तो वीडियो को आप देखते रहिए कैसे काम होता है।
फ्रेंड्स, तो वीडियो तो अभी कंप्लीट हो चुका है। दोनों टायर का काम भी अच्छी तरह से कंप्लीट हुआ है। तो पीछे वाला टायर लगाने में थोड़ा दिक्कत हुआ क्योंकि एमआरएफ का जो टायर है उसका रबर थोड़ा हार्ड था, तो पीछे वाला टायर लगाने में थोड़ा मतलब जिन्होंने फिटिंग किया उनको थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है। और जो अलाइनमेंट था, अलाइनमेंट तो सही तरीके से हुआ है, वीडियो में आपने देखा होगा। लेकिन पीछे का नया टायर सेम साइज का और अलाइनमेंट करने के बाद भी वो जो हैंडल ओबलिंग हो रहा था बहुत ज़ोर से 50 स्पीड के ऊपर हैंडल छोड़ने से जो ओबलिंग होता था वो अभी भी हो रहा है। उसका प्रॉब्लम अभी तक मेरे को सॉल्व नहीं हुआ है। और जो पेंट मैंने डाला है उसको हमर टोन पेंट बोलते हैं। वो पेंट जो है आपका पुराना जो गाड़ी था सब एम्बेसडर जो मडगार्ड है मेटल का, उसके नीचे कोटिंग किया जाता है। तो हमर पेंट का क्वालिटी ये है कि वो दूसरा पेंट से थोड़ा डिफरेंट है, बहुत जल्दी सूखता है। 2 घंटे में ही मेरा सूख गया और फुल्ली वाटर रेजिस्टेंस है। तो ये स्पोक के लिए, रिम के लिए ये बहुत ज़्यादा बेटर चीज़ है, तो इसे आप यूज़ करना चाहिए। तो इसी तरह से सभी काम सही तरीके से कंप्लीट हुआ है। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा।